बारिश हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हो पूरा मौसम घेरा हुआ है। देखो डांडिया और खेल रहे हैं यहाँ पर। जय माता जी। कल मुंबई में 2 घंटा जोर से बारिश हुआ दबा के। आप देख सकते हो गरबा यहाँ पर एंजॉय सब किए हैं माता की कृपा से। आपको पूरा वीडियो दिखाया जाएगा गरबा का, डांडिया का, कैसे सभी लोग एंजॉय किए। चलते आपको दिखाते पूरा वीडियो। बारिश हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हो पूरा मौसम घेरा हुआ है। देखो डांडिया और खेल रहे हैं यहाँ पर। एंजॉय कर रहे हैं। देखो बारिश हो रहा है। गरबा खेल रहे हैं यहाँ पर। पानी देखो बरसात हो रहा है।